एक किसान के पास बहुत सारी बतखें थीं और वे बतखें रोज ढेर सारे अंडे देती थीं। उसी किसान के पास बहुत सारे तोते भी थे। तोते भी रोज रोज खूब अंडे देते थे, लेकिन उनमें से एक तोता ऐसा था जो एक भी अंडा नहीं देता था। किसान गुस्से में बोला, तू किसी काम का नहीं, और उसने उस तोते को घर से डांटकर भगा दिया। बेचारा तोता अकेला उड़ते उड़ते उस खेत में पहुंचा जहां बतखें रहती थीं। वह रोते रोते बोला, किसान ने मुझे निकाल दिया क्योंकि मैं अंडा नहीं दे पाता। दुखी तोते की बात सुनकर एक दयालु बतख ने उसे गले लगाया और बोली, अंडा देना जरूरी नहीं होता, दिल अच्छा होना चाहिए, चलो तुम अब मेरे साथ रहो। बतख उसे अपने घर ले गई और फिर तोता बतख के साथ रहने लगा, खुश, सुरक्षित और अपने नए परिवार के साथ।